हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अदील और आप देख रहे हैं मेरा ये चैनल नूरी तलीम। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मैं सेल्फ़ी स्टिक जो लेके आया हूँ वो कौन सी है, क्या उसका रेट है और मैंने कहाँ से ख़रीदी है। तो मेरी ये अनबॉक्सिंग वाली वीडियो है, तो मेरे वीडियो को अभी से कर दीजिएगा लाइक, और लाइक के साथ मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप जैसा कि देख रहे हैं ये मेरे पास सेल्फ़ी स्टिक है। ये बहुत यूनिक सेल्फ़ी स्टिक है। ये मैंने कहाँ से ली? ये दोस्तों मैंने ऑनलाइन ख़रीदी है अमेज़ोन से। ये मुझे 150 की पड़ी है तकरीबन, और डिलीवरी चार्जेस 40 रुपये उन्होंने लिए थे। ये दोस्तों बहुत ही आला सेल्फ़ी स्टिक है, जिससे मैं अपने मोबाइल को कहीं से भी अटैच करके और सेल्फ़ी ले सकता हूँ। ये बहुत अच्छी सेल्फ़ी स्टिक है। जैसे कि ये आप देख रहे हैं, ये इसका बटन है और काफ़ी अच्छी पैकिंग में आई थी। ये देखें, ये जो सेल्फ़ी स्टिक है इसका नाम जो मैं आपको बता दूं, ये देखें, ये लिखा हुआ है। ये मैं आपको दिखाता हूँ, शायद ये आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। ये प्रेस वालों की है। ये प्रेस वालों की सेल्फ़ी स्टिक है, और इसकी गारंटी भी उन्होंने दी है कि ये कब तक ख़राब होगी। ये दोस्तों गारंटी के साथ ये इसके पूरे साल की गारंटी है, और अगर ये साल में ख़राब होती है तो आप बेशक इसको अमेज़न की वेबसाइट में दोबारा वापस भेज सकते हैं, और वही नुमाइंदा आपको एक स्टिक लेके जाएगा और वही आपको दोबारा नहीं दे के जाएगा। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं ये सेल्फ़ी स्टिक कि अब बहुत सा दौर आ गया है कि जिसकी वजह से सेल्फ़ी स्टिक अब लेनी ही पड़ती है। तो आप इसको सस्ते दामों में सिर्फ अमेज़न से ख़रीद सकते हैं। तो ये मेरी अनबॉक्सिंग की वीडियो आज सेल्फ़ी स्टिक पे थी, और आगे मैं Vivo V11 Pro पे बनाने वाला हूँ। अगर आपको मेरी आगे वाली वीडियो भी चाहिए और ये वीडियो भी अगर आप तक पहुँच गई है तो प्लीज़ इसको लाइक किए बगैर यहाँ से मत जाएगा। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू, और अगर नहीं किया हुआ तो भाड़ में जाओ। अल्लाह हाफिज़।